एक शांत सुबह एक छोटा बछड़ा अपने माता पिता के साथ बाजार जाते समय रास्ता भटक गया। डरा और अकेला वह एक पेड़ के नीचे बैठ गया और रोने लगा। तभी जंगल से एक शेर निकला, लेकिन नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं। उसकी आंखों में दया थी। वह धीरे से बछड़े के पास आया और मदद की पेशकश की। फिर वे साथ चल पड़े, जंगलों और घाटियों से होते हुए, रास्ते भर बातें करते हुए। उनके बीच एक खास रिश्ता बन गया। कुछ ही देर में वे गांव पहुंच गए। बछड़ा दौड़कर अपने माता पिता से लिपट गया, सुरक्षित और खुश। शेर ने एक आखिरी मुस्कान दी और फिर चुपचाप वापस जंगल में चला गया। सभी नायक ताज नहीं पहनते, कुछ चार पैरों पर चलते हैं।